वल्लज़ीन युन्फ़िक़ून अम्वालहुम रिआअन-नास वला युमिनून बिल्लाहि वला बिल-यौमिल आखिर वमन यकुनिश-शैतानु लहू क़रीनन फ़साअ क़रीना। और वो लोग जो अपने माल लोगों को दिखाने के लिए खर्च करते हैं और न अल्लाह पर ईमान रखते हैं और न रोज़े आखिरत पर, और शैतान जिसका साथी बन जाए तो वो बदतरीन साथी होता है।